नमस्कार दोस्तों, और एसएनएस टेक में मैं लेकर के आ गया हूँ आपके लिए एक और खास वीडियो। इस वीडियो में आज आपको बताने वाला हूँ मैं 80K पीसी बिल्ड। और लास्ट टाइम हमने ट्राई किया था 90K पीसी बिल्ड, जिसमें थोड़ा सा निगेटिव रिस्पॉन्स था। वो लोग कह रहे थे कि 1060 90K में नहीं लगाना चाहिए था आपको। मैंने भी उन चीज़ों को समझा, लेकिन वो वर्जन आपको समझना चाहिए, वो था अपग्रेडेबल वर्जन, वो फ्यूचर रेडी था। लेकिन अगर आप प्रेजेंट के हिसाब से सोचे तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा प्रेजेंट के हिसाब से आप क्या क्या लगा सकते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे मैक्सिमम चीजों की जवाब मिल जाते हैं। जो चीज मुझसे बताने में छूट जाए आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, विद इन 24 आवर्स आपको उसका जवाब बिल्कुल भी मिल जाएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज आ जाते हैं हमारे 80K पीसी बिल्ड में। लास्ट टाइम में हमने आपको एक वीडियो दिया था, उसमें हमने आपको बताया था 60K में आप 1066 GB लगा सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चेंजेस किया और ग्राफिक्स कार्ड अपना यूज किया है जोटेक का 1070 AMPI स्ट्रॉम एडिशन ट्रिपल फैन। जी हाँ दोस्तों, आईसी स्टॉर्म एडिशन यूज किया। इसमें ट्रिपल फैन मैंने यूज किया हुआ है, तो बहुत ही पावरफुल हो जाता है। बहुत सारे लोग जो लोग गेमिंग के फील्ड में काम भी कर रहे हैं, अगर आप उनके सामने भी इसको लेकर के जाते हैं तो इतना बड़ा ग्राफिक्स कार्ड देख करके एक बार उनकी भी आंखें चौंधी आ जाएंगी। ट्रिपल फैन के साथ में आता है, इसके लिए आपको एक्सटर्नल कोई भी चीज की जरूरत नहीं होती है, बहुत ही पावरफुल हो जाता है। 8 GB की ये ग्राफिक्स कार्ड है, और साथ में अगर आप इसकी पावर की बात करेंगे तो ये आपका समथिंग 1632 मेगाहर्ट्ज की पावर लेकर के चलती है। 256 बिट का ये प्रोसेसर सॉरी आपका जीपीयू है, और इसमें आपका अगर आप बूस्ट करते हैं तो 1800 मेगाहर्ट्ज तक की स्पीड आपको मिल जाती है। लाइटिंग इसमें RGB दी हुई है, तो लाइटिंग की आपको कोई भी इशू नहीं होने वाली है। फुल स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये ग्राफिक्स कार्ड आपके लिए कितना अच्छा हो सकता है, और लुक्स वाइज भी ये कितना अच्छा दिखता है। प्राइजिंग की बात करें तो केवल ये हमारा हो जाता है 41,200 रुपए का। आज की वीडियो में भी थोड़ी लंबी चली जाए, क्योंकि जब हैवी रेंज के हम कोई भी सिस्टम को बनाते हैं तो हमारे लिए ये बहुत ही जरूरी होता है कि हम उसकी मैक्सिमम डिटेलिंग को देखते चलें। अब बात करते हैं इसमें आपको सपोर्ट कैसा मिलता है। तो दोस्तों अगर आप इसमें 2K डिस्प्ले लगाते हैं, 2K डिस्प्ले में आपको आज तक क्या आया हुआ कोई भी गेम 60 FPS तक की स्पीड दे देता है। बड़े बड़े ग्राफिक्स वाले गेम, डूम जैसा गेम आप चला लीजिए, वो तो आपको 2K डिस्प्ले में आराम से लगभग 100 FPS से ज्यादा दे देता है। एक दो गेम को आप छोड़ दीजिएगा, तो कोई भी गेम आप चलाइए, 2K में चलाइए, 4K में चलाइए, आपको बहुत ही अच्छा स्पीड दे देता है। तो ये तो आपके लिए काफी ज्यादा पावरफुल हो सकता है। ट्रिपल मॉनिटर चलाइए 1080p में फुल फ्रेम रेट के साथ में चलाइए, आपको इसमें कोई भी इशू नहीं होने वाली है। तो दोस्तों अब आ जाते हैं हमारे प्रोसेसर पे। इस बार मैंने अपने लास्ट वीडियो देखी होगी 60K वाली, तो लास्ट वीडियो में मैंने आपका चुना हुआ था प्रोसेसर i5 6400। वो आपका 6th जनरेशन का प्रोसेसर था, 2.70 गीगाहर्ट्ज की स्पीड देता था, 1060 के साथ में वो पर्याप्त थी। और इस बार मैंने चुना हुआ है आपका i5 7600 7th जनरेशन केवी लेक पे हम लोग आ चुके हैं। केवी लेक प्रोसेसर है, आप लोगों को लग रहा होगा बॉटल नेक तो नहीं फंसेगी, तो मैं आप वीडियो पूरी लास्ट तक देखते रहिए, आपको इत्मीनान से बताऊंगा कि ये बॉटल नेक क्यों नहीं फंसने वाली है। तो यहाँ पे हम इसकी स्पीड वगैरह की बात करें तो इसमें 3.50 गीगाहर्ट्ज का आपको नॉर्मल स्पीड मिलती है। बूस्ट करने पे 4.10 गीगाहर्ट्ज की स्पीड मिलती है। जहाँ पे हमने 6400K को देखा था तो वो आपका 2.70 गीगाहर्ट्ज स्पीड देता था, बूस्ट करने पे 3.10 गीगाहर्ट्ज की स्पीड आपको मिलती थी। तो स्पीड की कोई भी इशू नहीं होने वाली है। 4 कोर है, कोई भी आपको प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे आपका रैम की। तो दोस्तों रैम मैंने यहाँ पे यूज की हुई है कोरसायर की वेनगैंग 2400 mAh की 8 GB की रैम। ओवरऑल प्राइसिंग पे आ जाते हैं। सबसे पहले मैं इस रैम को बताने से पहले तो 41,200 रुपए का आपका प्रोसेसर है। आप जा करके डिस्क्रिप्शन में चेक करिएगा, कोई दूसरा वाला प्रोसेसर मत चुनिएगा। ये प्रोसेसर चुना है मैंने, सॉरी प्रोसेसर बोल रहा हूँ, आपका ग्राफिक्स कार्ड चुना है। 5 साल की वारंटी के साथ में आता है। 1632 1835 mAh तक की स्पीड ये ला सकता है। DDR5 है, बहुत ही पावरफुल ये आपके लिए हो जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था।
इसके बाद अगर हम प्रोसेसर की बात करें तो प्रोसेसर हमारा लगभग हमको पड़ता है 19,000 रुपए का। तो दोस्तों 19,000 रुपए का आपका प्रोसेसर ऑनलाइन मिलता है, ऑफलाइन में भी ये आपका 16-17 हजार रुपए तक में मिल सकता है। 80,000 रुपए की पीसी बिल्ड में 1070 लगाया है। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने इसमें कोई भी चीज को कम या ज्यादा क्यों चुना है। जैसे कि i5 इसमें आपका बॉटल नेक फंसेगा या नहीं फंसेगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने रैम चुनी हुई है आपके लिए कोरसैर की वैंगैंग। 10 साल की वारंटी के साथ में आती है, वारंटी का कोई भी इशू नहीं होने वाला। 10 साल में आप सिस्टम उठा के फेंक दोगे, नहीं भी फेंकोगे तो भी आपका उस समय तक चलता रहेगा। 2400 mAh की रैम है। इससे पहले हमने यूज की थी 2133 mAh की। अगर आप लोगों को लग रहा हो कि हमने अपग्रेड किया तो मैं बताता हूँ आपको, इसमें बिल्कुल भी कोई खास असर नहीं पड़ता है। लगभग 2133 2400 एक ही जैसी रहती है। आपका थोड़ा बहुत अंतर है जो आपको पता भी नहीं चलेगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे 2400 mAh फिर क्यों चुनी। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि जब हमको सेम प्राइसिंग पे 100-200 रुपए ऊपर पे 2400 मिल जा रही है तो हम बेहतर ही क्यों ना ले लें। तो ये तो हो गई हमारी रैम की बात। और अब आ जाते हैं हमारी पावर सप्लाई यूनिट के लिए। 60K वाले बजट सेक्शन में हमने यूज किया था कोरसैर का VS450। लेकिन यहाँ पे जो हम लोग ग्राफिक्स यूज कर रहे हैं, ग्राफिक्स आपका यूज करता है 500 वॉट टर्बो बूस्ट पे। तो ऐसे में 450 तो मर जाएगा। 500 भी कम पड़ने वाला है। 500 वॉट आपका इनफ हो जाता है। लेकिन 500 वॉट में रिस्क क्यों लें हम यहाँ पे। और फिर हमने कोरसैर पे चेक किया तो 550 वॉट तक का आता है। 85 वॉट समथिंग चाहिए आपका i5 का जो हमने प्रोसेसर लगाया उस प्रोसेसर को। तो ऐसे में ओवरऑल कैलकुलेशन करिएगा तो लगभग आपका फिट बैठ जाएगा। लेकिन हम इतना रिस्क क्यों लें। अगर हमने बहुत ही अच्छा प्रोसेस सिस्टम बना रहे हैं तो हमें यहाँ पे रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो हम यहाँ पे रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेंगे और यहाँ पे हम यूज करेंगे कोरसैर का ही VS650। लगभग आपको 50 से 100 वॉट की वोल्टेज आपको एक्स्ट्रा मिलती रहेगी और वो आपके लिए कहीं भी प्रॉब्लम नहीं देगा। आप चाहे एलईडी वगैरह कुछ एक्स्ट्रा लगा लो, नहीं मन किया तो ना लगाओ, लेकिन उस पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे चुना हुआ है, आप नोट कर लीजिएगा, कोरसैर का 650 वाट का पावर सप्लाई। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि रैम की प्राइस आपकी आती है 4690 रुपए। 8 GB की रैम मैंने चुनी हुई है। 8 GB क्यों चुनी हुई है, क्योंकि जितने मैक्सिमम गेम आते हैं वो आपका 6 या 7 GB तक अधिकतम लेते हैं और बड़े गेम आते हैं वो 8 GB यूज करते हैं। गेमर को अभी तक 8 GB से ज्यादा की जरूरत नहीं है और अगर आपको 8 GB से ज्यादा की जरूरत लगती है तो आप अपना एक्सटर्नल लगा सकते हैं। अगर आप कोई हैवी वर्क करते हैं, एडिटिंग वगैरह पे बहुत हाई लेवल पे जाते हैं तो मे बी आपको 12-13 GB रैम की जरूरत पड़ती है। लेकिन आप लेने जाएंगे तो फिर आप 16 GB ही ले लीजिएगा, आपको कोई इशू नहीं पड़ने वाला है। 8 GB आपके लिए इनफ हो जाती है। फिर आ जाते हैं हमारे मदरबोर्ड पे। गीगाबाइट का जो हमने लास्ट टाइम मदरबोर्ड यूज किया था सेम मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं, GAB250M। इस मदरबोर्ड की सबसे बड़ी खासियत ये हो जाती है कि 7-6 दोनों को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे हमारे पास 7 जनरेशन है तो 7 जनरेशन को आसानी से सपोर्ट कर लेगा। 4 DDR4 इसमें आपको रैम स्लॉट मिल जाते हैं। 4 आपका इसमें रैम स्लॉट मिल जाते हैं जिसमें आप 16 GB की 4 लगा सकते हो तो 64 GB तक की रैम लगा सकते हो। बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है आपको। 8-8 GB की 2 लगा लेना काफी है। फैसिनेटेड हो तो थोड़ा सा डिजाइन पे अगर काम कर रहे हो तो आपको फिर जितनी मर्जी आप उतना बढ़ा लेना। 32 GB लगा लेना अगर बहुत ही आप स्टाइलिश लुक के साथ में बना रहे हो तो मेरे हिसाब से तो ये आपके लिए काफी अच्छा हो जाता है। इसमें आपको 4 USB 3.0 के स्लॉट मिल जाते हैं। VGA मिल जाता है तो VGA का आपको चाहे इसमें आपको 10 स्लॉट दे दे, 10 HDMI दे दे, आपको इसकी बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है। क्यों जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जैसे ही हम इसमें अपना ग्राफिक्स लगा लेते हैं, ग्राफिक्स में हमें खुद अपने पोर्ट मिल जाते हैं जिसमें हम सब कुछ लगा लें। ग्राफिक्स के बारे में आपको एक बात तो बताना मैं भूल ही गया था कि आपके ग्राफिक्स में 3 DP स्लॉट दिए हुए हैं। 3 DP स्लॉट से आप 3 4K मॉनिटर जोड़ सकते हैं। आपको कोई भी इशू नहीं होती। 3 1080 जोड़ देना आप। 4K मॉनिटर अगर आप लगाते हैं तो ग्राफिक्स तो आपका 4K मॉनिटर सपोर्ट कर जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक चीज आपको नोटिस करना होगा कि आपका ये प्रोसेसर और ओवरऑल जो बिल्ड है वो आपका 444 सपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो ऐसे में आप 1080p लगाना, 1080p आपका आराम से चल जाएगा। 2K डिस्प्ले आप लगाते हो तो 2K डिस्प्ले भी आपका 60 फ्रेम/सेकंड पे चल जाएगा। अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि आप 144 मेगाहर्ट्ज वाला कोई वो लगा लेंगे, मॉनिटर लगा लेंगे 1080p का हाई फ्रेम रेट के लिए, तो ऐसे में मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल भी आपका सिर्फ और सिर्फ आपका ग्राफिक्स कार्ड ही उसे चला पाएगा। ओवरऑल आप सिस्टम उसके हिसाब से पावर नहीं दे पाएगा।
तो यहाँ पे हम और भी चीजों को इसमें को देखते चलते हैं। ऐसे में हमें बेहतर होगा कि 3180p ही लगा ले, उससे ज्यादा की जरूरत पड़ती नहीं है। 1080p भी बहुत ही अच्छा रेजुलेशन हो जाता है। अब आ जाते हैं हम अपने मदरबोर्ड के प्राइसिंग पे। मदरबोर्ड का प्राइस आपको पड़ता है 7,950 रुपए। अगर मैंने आपको PSU का नहीं बताया तो मैं PSU का आपको बता देता हूँ, यानी कि आपका SMPS का बता देता हूँ। SMPS का प्राइस आपको पड़ता है लगभग 4700 रुपए। तो अब आ जाते हैं हमारे ओवरऑल बिल्ड पे। तो लगभग अगर आप यहाँ पे रैम को ले लेते हैं तो आपको 64,889 रुपए खर्च करने पड़ते हैं। जबकि अगर आप यहाँ पे PSU को जोड़ लेते हैं और साथ में आप जोड़ते हैं मदरबोर्ड को, तो अब आपका ओवरऑल बजट जाता है 77,539 रुपए। 80K का बजट है दोस्तों, 77,539 रुपए पहुंच गए। बचा क्या? बचा हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क में मैंने अभी भी चुना हुआ है WD का ब्लू 7200 RPM का 1 टेराबाइट का हार्ड डिस्क है। आप लोग सोच रहे हैं मैंने चेंज क्यों नहीं किया, तो मैं इसे सबसे पहले बात बता दूं कि मैं इसे चेंज क्यों करूं। वारंटी कवर आती है, सब कुछ आता है, प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है। तो जब मैं इसके साथ में शुरू से टिका हुआ हूँ, अगर इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं इसके अलावा आपको दूसरा सेलेक्ट करके बताऊं भी तो क्यों बताऊं। प्राइस रेंज में सबसे सस्ता आता है आपका, ये क्रैश नहीं होता, बहुत कम क्रैश वगैरह की इशू है, ज्यादा कोई भी इशू आपको इसमें नहीं आती है, तो आपको इससे ज्यादा कोई भी चीज की जरूरत नहीं पड़ती है। ओवरऑल बजट हो गया 81,239 रुपए। फिर मैंने यहाँ पे कैबिनेट चुना हुआ, सर्कल का कैबिनेट है CC836। CC836 के बारे में अगर आप देखेंगे तो ये आपका 2 फैन के साथ में आता है, सॉरी 3 फैन के साथ में आता है। 2 फैन एडिशनल आप लगा सकते हैं, 5 फैन लगा सकते हैं। 5 फैन से ज्यादा की आपको जरूरत नहीं है। और भी मॉडल मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं। 2 फैन में ये सिस्टम आपका आराम से चल जाएगा, क्योंकि ग्राफिक्स आपका खुद का फैन लेकर के आता है। आपका एक फैन जो होता है वो आपका प्रोसेसर पे खुद भी लगा होता है। 2 फैन से ज्यादा की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो यहाँ पे इसकी प्राइसिंग हो जाती है 3,990 रुपए। ओवरऑल बजट हो जाता है 85,229 रुपए। तो ये आप साइड में आपको पूरी तरीके से दिखाई दे रहा होगा, आप ओवरऑल कैलकुलेशन देख सकते हैं। मे भी सामान का प्राइस अप डाउन होते रहता है, तो जब वीडियो अपलोड करूं तो थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे हो जाए। तो ये इस रेट पे आपके लिए परफेक्ट बिल्ड हो जाता है। आप अपग्रेड करना चाहो तो आप इसमें 8GB की जगह 16GB रैम लगा सकते हो। 8-8GB की 2 लगाइएगा, इससे क्या होगा कि आपके स्लॉट भरे हुए दिखेंगे। जैसे कि मैंने अपने लिए जो कैबिनेट सेलेक्ट किया हुआ है, कैबिनेट में आपका साइड ग्लास पैनल दिया हुआ है, तो ऐसे में अगर आप लुक वगैरह दिखाना चाहते हैं तो ये आपके लिए 2 लगाना ज्यादा बेटर रहेगा। सर्कल से दिया हुआ है रेड LED लगाने का आपको अंदर ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप ग्राफिक्स के लिए स्लॉट देखते हैं तो 400 mm का इसमें ग्राफिक्स लगाने का स्लॉट दिया हुआ, मतलब स्पेस दिया हुआ है अंदर में। HDD SSD सब लगाने का प्रीफर्ड स्लॉट दिया हुआ है, आपको पूरे मॉनिटर पे दिखाई दे रहा होगा। 5-5 फैन के ऑप्शन दिया है, एक बैक साइड पे, 2 फ्रंट साइड पे। फ्रंट में आप 140 mm लगा सकते हो, 120 mm LED लगा सकते हो। अपर साइड में 2 120 mm LED लगा सकते हो, तो लुक वाइज भी आप इसको काफी अच्छा बना सकते हैं। केबल मैनेजमेंट का भी इसमें काफी अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो आपको वायर्स वगैरह आप नहीं दिखेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही सुंदर सा लुक लेकर के आएगा। बात करते हैं बॉटल नेक की, तो बॉटल नेक i5 क्या इसमें बॉटल नेक फंसेगा? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, जब भी आप गेम खेलते हैं तो उसमें बॉटल नेक की अगर बात करें तो रैम तो आपका सफिशिएंट है ही, रैम से आपका कोई भी इशू नहीं होने वाला है। आपको एक चीज ध्यान देने वाली चीज होती है कि सिस्टम ऐसा बनाए जिसमें जो CPU है वो 100% यूज ना हो, बल्कि हमारा जो ग्राफिक्स है वो 100% यूज होता है। तो यहाँ पे अगर हम बड़े बड़े गेम को अल्ट्रा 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 सेटिंग्स में, मतलब हायर सेटिंग में भी लेकर के जाते हैं, तो ऐसे में आपका डूम जैसे गेम्स हो गए या फिर कोई भी गेम हो गया, आप डबल मॉनिटर भी लगाते हो, आपको कोई भी चीज लगा करके चलते हो, तो भी आपका जो क्या बोलना चाहिए GPU है वो तो 100% तक आप उठा करके ले जाओगे, तो वो आपके लिए अच्छी बात हो जाती है। जबकि अगर आप इसके प्रोसेसर की बात देखेंगे तो 4 कोर के साथ में आता है। जितनी पावर ये आपका प्रोसेसर प्रोड्यूस करता है, ये 60-70-80% तक ही मैक्सिमम यूज होता रहेगा। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपके लिए बॉटल नेक क्यों नहीं फंसेगा। हैवी अगर आप एडिटिंग करते तो बात अलग हो जाती, तो आपको i7 के साथ जाना पड़ता। यहाँ पे आप कर रहे हैं गेमिंग का, तो गेमिंग में ये आपका 60-70% तक यूज होता रहेगा, बाकी यूज होते रहेगा आपका GPU। पावर सप्लाई हमने पर्याप्त कर दी है, रैम आपकी पर्याप्त है, बिल्कुल भी बॉटल नेक नहीं फंसेगा। आप i5 के साथ में जा सकते हो। i5 3.5 GHz की स्पीड ही बहुत हो जाती है, बूस्ट होकर के आपका ये तो और भी आगे चला जाता है 4.10 GHz तक, कोई इशू नहीं आएगी। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, लेकिन मैंने सोचा कि आप लोगों को पूरी डिटेल बतानी जरूरी है, क्योंकि जब हम महंगा कोई भी सिस्टम बनाते हैं तो ऐसे में हमारे पास में उसकी पूरी डिटेल होनी चाहिए कि हम कोई भी चीज क्यों यूज कर रहे हैं।
अगर हम बात करें ग्राफिक्स की, इसमें RGB कलर लाइटिंग का ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो आप मनपसंद लाइटिंग भी बना सकते हैं। तो जब आप साइड पैनल से उसे देखोगे तो बहुत ही सुंदर दिखेगी। ट्रिपल फैन के साथ में इतना बड़ा है कि जो बड़े बड़े GPU के साथ में आपका बनाते हैं वो लोगों को भी देख करके एक बार लगेगा कि सामने वाले बंदे ने कुछ तो खरीदा है। 8 GB है स्पेस, तो और इससे ज्यादा कि आपको कोई भी जरूरत पड़ने वाली भी नहीं है। बहुत ही ज्यादा पावर आपके पास में आ जाती है। और साथ में अगर आप मॉनिटर की बात करें तो मॉनिटर का पूरा सेक्शन आपको नीचे मिल जाएगा। मैं इसके साथ में आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आप सिंगल मॉनिटर सोचते हैं तो मैं 1080p से आपको ऊपर जाने की सलाह नहीं दूंगा। आप 27 इंच का मैंने डेल का जो सेलेक्ट किया है वो सब ऑप्शन चूज कर देख लेना, क्योंकि जो आपका 27 इंच वाले आते हैं वो 16.9 का जो परफेक्ट गेमिंग रेशियो होता है उसको लेकर के चलते हैं। अदरवाइज आप 24 इंच वाला भी ले सकते हो। आप चाहो तो ट्रिपल मॉनिटर लगा सकते हो, तो ट्रिपल मॉनिटर में 27 में मत जाना, फिर आप 24 के ले लेना। 24 से अच्छा आपका 21 वाला रहता है ट्रिपल मॉनिटर के लिए। नहीं तो आपके पास काफी बड़ी स्पेस को आपको एडजस्ट करना पड़ता है। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जो लोग लास्ट तक आ गए हो। अगर वीडियो नहीं पसंद आई हो तो वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसी वीडियो आपके लिए रोज रोज लेकर के हम आते रहें। और हमारी वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि अगर वो 80K में बनाने के चक्कर में कोई भी कंफ्यूजन हो, पता चला कि सामने वाले ने i7 लगा दिया, i7 के साथ 1050 लगाया है, पावर नहीं आ रही है, परफॉर्मेंस नहीं आ रही है, बहुत ही अच्छे गेम नहीं चल रहे हैं, तो सामने वाला परेशान चल रहा है। CPU यूजेस देखता है तो 20-30% हो रहा है, लेकिन आपका ग्राफिक्स यूजेस देख रहा है तो 100% के बाद भी उसको कुछ भी नहीं मिल रहा है। उन सब चीजों से उन्हें बचाना भी चाहते हो तो आप हमारी वीडियो अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। शेयर जरूर कर देना दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।